और जय श्री जी भैया। भैया मुझे कफ बना रहता है हमेशा। अरे दीदी, आपने फिर क्या सुना? अभी मैंने क्या बोला है? ये क्या बताया मैंने? बलगम। कफ को बलगम ही बोलते हैं। वो हाँ ये जी। ठीक कर देगा। ये जिद्दी से जिद्दी खांसी को ठीक कर देगा, बलगम को ठीक कर देगा। जय श्री माता दी। बड़ी जो अपनी बड़ी उंगली के बीच वाला ना। अरे दीदी, इससे ज्यादा और मैं क्या कर सकता हूँ? ये देख जी लो। ठीक है। जी ये जी देख जी लो जय जरा। श्री माता ये जी। हाथ देख लो, अब कौन सी उंगली है? मुझे नहीं हाँ पता। भैया सबसे बड़ी उंगली जी ठीक है भैया। ये मुझे नहीं पता, बड़ी है छोटी है, नाभि की उंगली है ये। नाभिक और की नाभि में उंगली। मोजेस होता है। जी भैया। और ठीक है बोलो। भैया जय श्री माता जी। जय श्री